हेलो फ्रेंड, मेरा नाम करण है और आप देख रहे हैं टेक्निकल करण। फ्रेंड, आज मैं बताने वाला हूँ कि फ्रेंड जब आपके पास कॉल आता है तो फ्रेंड उसका जो इंटरफेस रहता है वो कुछ इस तरह रहता है। फ्रेंड मैं भी दिखाता हूँ। तो फ्रेंड ये इस तरह रहता है। तो फ्रेंड्स इसे आप कैसे चेंज करें, फ्रेंड यह प्रोफेशनल लगे पूरा, या फिर इसमें एक वीडियो चलते रहे अलग डिजाइन वगैरह वगैरह। तो फ्रेंड ये कैसे लगा है आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड वीडियो आप पहली बार देख रहे थे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही में बेल आइकन दबा दीजिए। तो फ्रेंड चलिए आज के वीडियो में स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग को प्ले स्टोर में चले आना है और यहाँ पे वीडियो रिंगटोन को एक बार सर्च करना है। तो फ्रेंड्स ये सर्च करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ फर्स्ट वाला आएगा ऐप जिसका नाम है फ्रेंड्स लव वीडियो रिंगटोन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली आप इंस्टॉलिंग कर लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स ये 1 मिलियन प्लस डाउनलोड किया गया है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ सिंपली इंस्टॉलिंग कर लेता हूँ। फ्रेंड देखिए हो रहा है इंस्टॉलिंग थोड़ा सा। देखिए फ्रेंड्स थोड़ा है, मेरा नेट स्पीड पकड़ रहा है 2.9 MB का। तो फ्रेंड्स ये थोड़ा सा इंस्टॉलिंग लेने दीजिए। फ्रेंड्स ये इंस्टॉलिंग ले रहा है, अभी मोबाइल का ऐप में इंटर कर रहा है। फ्रेंड्स ये इंटर हो गया। फ्रेंड्स यहाँ सिंपली से ओपन कर लेता हूँ। फ्रेंड्स यहाँ से मैं ये कट कर देता हूँ। तो फ्रेंड इसका इंटरफेस इस तरह आएगा। तो फ्रेंड ये सारे के सारे मैं दिखाता हूँ। फ्रेंड जितना ये दिया हुआ है फ्रेंड्स ये आपका एड से इसमें नहीं क्लिक कीजिएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक कीजिएगा वीडियो रिंगटोन में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और फ्रेंड्स यहाँ पे सब सेट करने का मांगेगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले कॉलर आईडी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सेट पर एक बार क्लिक करता हूँ और यहाँ पे सेट एज डिफ़ॉल्ट फोन ऐप पर क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड फर्स्ट टिक हो जाएगा। फ्रेंड्स इस तरह हमको पूरा टिक करना है। तो फ्रेंड दूसरा करता हूँ फ़ोन परमिशन। तो फ्रेंड देखिए यहाँ से मैं ऑन हो गया। तो फ्रेंड्स यहाँ से मैं ऑन कर लेता हूँ, अलाउ कर देता हूँ और फ्रेंड यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड ये मेरा दूसरा भी हो गया। और फ्रेंड्स एक दिया हुआ है ड्रॉ वीडियो। तो फ्रेंड इसे भी सेट पर क्लिक करते हैं और फ्रेंड्स यहाँ से आप लोग को अलाउ डिस्प्ले ओवर द ऐप में अलाउ कर देना, अरे बैक चले जाना है। तो फ्रेंड देखिए हमारा तीसरा भी हो गया और फ्रेंड यहाँ पे चौथा मैं करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अलाउ कर देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा चारों हो गया और फ्रेंड्स यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक कर देता है एक बार। फिर से फ्रेंड्स यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और फ्रेंड्स फर्स्ट में दिया हुआ वीडियो रिंगटोन, वीडियो बैकग्राउंड, कलर बटन, फिर रिव्यू। तो फ्रेंड्स सबसे आप लोग को वीडियो में चले जाना है। तो फ्रेंड ये इतने सारा ये सब आप लोग को ये वीडियो दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स जब भी कॉल आएगा तो फ्रेंड इस तरह का वीडियो आएगा। तो फ्रेंड मैं एक दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड जैसे ये लो, तो देख लिए फ्रेंड कैसे किया जाता है फ्रेंड्स। और फ्रेंड इसको सेट कैसे करना है तो मैं दिखाता हूँ फ्रेंड दूसरा वीडियो। फ्रेंड्स मैं साउंड कम कर दिया, नहीं तो कॉपीराइट आ सकता। तो फ्रेंड्स सेट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे दिया हुआ है सेट टाइम। तो फ्रेंड्स इस पर एक बार क्लिक करना है और फ्रेंड्स यहाँ पे कर देना ऑल कॉन्टेक्ट। फ्रेंड्स यहाँ पे क्लोज करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारा सक्सेसफुल हो गया। और चाहते फ्रेंड्स में फ़ोटो लगा मैं इमेज। तो फ्रेंड्स देखिए इतना सारा बैकग्राउंड इमेज आ जाता है। यहाँ सब सेलेक्ट जिसको लगाना है इस पर एक बार क्लिक कर दीजिएगा फ्रेंड्स।
हो जाएगा। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कॉल बटन दिया हुआ है, तो फ्रेंड्स आपका कॉल आएगा। तो ये बटन दिया हुआ फ्रेंड्स मैं दिखाता हूँ। देखिए ये हरा और लाल है, ये बटन देखिए फ्रेंड्स सब अलग रहेगा फ्रेंड्स। ये देखिए ये दिल टाइप का, तो फ्रेंड्स मैं दिल टाइप वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। फ्रेंड्स ये एड्स आ गया, थोड़ा सा मैं यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ एड्स को। तो फ्रेंड्स ये हमारा हो गया। उसके बाद फ्रेंड्स नीचे में दिया हुआ है प्ले नो, तो फ्रेंड्स क्लिक करता हूँ मैं। फ्रेंड्स ये एड्स वाला यहाँ पे नहीं क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स, आपको देखना तो यहाँ पे प्रीव्यू में क्लिक कीजिएगा एक बार। फ्रेंड देखिए आपका इस तरह आएगा, यह एक वीडियो करके दिखा दे रहा है। तो फ्रेंड्स मैं बैक चला जाता हूँ और सिंपली यहाँ से ओके कर देता हूँ यहाँ से। तो फ्रेंड्स ये हमारा आ गया यहाँ पे। फ्रेंड देखिए इसका ऐप ये वाला फ्रेंड, इसका ऐप देख लीजिए फोटो। तो फ्रेंड्स हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और फ्रेंड इसी तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और फ्रेंड साथ में बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि फ्रेंड मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलते रहे। और फ्रेंड्स हमारे वीडियो से कुछ नॉलेज या इंटरेस्टिंग चीज़ सीखते रहे।